हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का टेक गुरु शिक्षा पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि राजस्थान एलडीसी टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। उसके लिए आप सभी को एक पेमेंट करना है। उस पेमेंट के बाद ही आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। इसमें एक नोटिस आया था कि इसमें पेमेंट के साथ साथ आप जो है अपना डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस भी दे सकते हो। ठीक है, तो वो किस प्रकार से देना है आज की वीडियो में इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको जो है आपकी एसएसओ आईडी लॉगिन करनी होगी। जैसा कि आप पेज देख पा रहे होंगे, एसएसओ आईडी लॉगिन करने के बाद आपके सामने एक पेज खुलेगा जिसमें आपके सामने कई ऑप्शन आएंगे। तो आप जस्ट गेट एडमिट कार्ड पर आप क्लिक करना होगा आपको। ठीक है, जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आपने जितने भी फॉर्म फिल किए होते उनके एक लिस्ट आएगी आपके सामने। ठीक है, तो जहाँ पर भी आपका जूनियर असिस्टेंट या ग्रेड सेकंड क्लर्क का जो ऑप्शन आ रहा है, यानी इसमें फर्स्ट आ रहा है, उस पर आपको क्लिक करना होगा। सॉरी, इस पर आपको जाना होगा। उसमें आपके सामने अगर आपने अभी तक पेमेंट नहीं किया है तो यहाँ पे एक पेमेंट का ऑप्शन आएगा। ठीक है, अभी यहाँ पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे पेमेंट करना होगा। तो यहाँ पे एक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके आप अपने हिसाब से जो भी आप बैंक से जिस हिसाब से भी आप पेमेंट करना चाहते हो वो कर सकते हो, या अपने ई मित्र में भी जाके वो पेमेंट कर सकते हो। इसके अलावा बात करें कि पेमेंट होने के बाद आपके सामने ऐसा सक्सेसफुल लिखा हुआ आएगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे सक्सेस, और आपको रिसिप्ट देखने को मिलेगी। ठीक है, तो आप या तो घर बैठे कर सकते हो या किसी ई मित्र पे जाके ये पेमेंट कर सकते हो। आपका जो भी पेमेंट होगा आप वो कर सकते हो। अब बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस की। तो देखिए, सबसे कई होगी ये भी प्रॉब्लम आ रही है कि अभी पेमेंट सक्सेसफुली नहीं हुआ है। तो देखिए, कुछ टाइम लगेगा आपको। यहाँ पे अगर आपका पेंडिंग दिखा रहा है, पेंडिंग लिखा हुआ आ रहा है अगर आपके पास, तो कुछ वक्त लगेगा, उसके बाद आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस की। तो देखिए, ये डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस वाला ऑप्शन जो है अभी ओपन नहीं हुआ है, यानी अभी लाइव नहीं किया है अभी इन्होंने। सक्सेसफुल नहीं हुआ कुछ, यानी 1-2 दिन में आपका ये लाइव कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपका जो है इसी जगह आपका ऑप्शन आएगा डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस का। तो आपके सामने एक लिस्ट खुलेगी, इसमें बताना होगा आपका फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी आपका प्रेफरेंस देना चाहते हो, उस हिसाब से आप डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस दे सकते हो। तो काफ़ी लोग परेशान हो रहे थे कि अभी डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस नहीं हो रहा, मेरा नहीं हो रहा। तो मैं आपको बता दूं, अभी तक ये ऑनलाइन चालू हुआ नहीं है। अभी एक नोटिस में आया है, लेकिन अभी तक इन्होंने ऑनलाइन इसको किया नहीं है। जैसे ही करते हैं मैं आपको बता दूंगा यूट्यूब के माध्यम से। तो आज के लिए इतना ही। आपका अगर पेमेंट नहीं किया तो पेमेंट अभी कर सकते हो, पेमेंट ओपन है। पेमेंट के बाद ही जो है आप डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस दे सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।